हेलो फ्रेंड, आप सभी का आयुर्वेद ज्ञान दर्शन में स्वागत है। अगर आपको पर्यावरण, हरियाली, फल फूल, दिव्य वनस्पति पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए इस आधुनिक काल में रोगों से पीड़ित व्यक्तियों के लिए दिव्य वनस्पतियों का ज्ञान लेकर आते हैं। दिव्य वनस्पतियों द्वारा जटिल से जटिल रोगों पर उपचार की जानकारी आपके लिए लेकर आते हैं। मैं आज आपको गेंदे के फूल वृक्ष रोगों पर उपचार कैसे प्रयोग करते हैं, मैं आपको इन बातों को बताने वाला हूँ। हमारे भाइयों बहनों, आप तो गेंदे के फूलों से पूजा पाठ करते होंगे और अपने घर के आसपास या बगीचे में इसे लगाते होंगे, मगर इसके प्रभावशाली गुणों को आप तो बहुत कम ही लोग जानते होंगे। आइए जानते हैं गेंदे के फूलों से रोगों पर उपचार कैसे किया जाता है। इसका प्रयोग श्वास रोग और खांसी के लिए विशेष की जाती है। इसके फूल और पत्तियों को सुखाकर रख लें। इसे 4 ग्राम लेकर 1 गिलास पानी में काढ़ा बनाएं। इसमें आप 2 काली मिर्च, 1 ग्राम अदरक, तुलसी की पत्तियां डाल सकते हैं। 1 कप हो जाने पर आप इसे पी लें। इससे आपकी खांसी, सर्दी, जुकाम, एलर्जी को खत्म करती है। इसे आप रोजाना चाय के रूप में ले सकते हैं। यह एक प्रभावशाली वनस्पति है, आपके शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है। इससे पेट के संबंधी रोग का भी सर्वनाश होता है। आज के नए वयस्कों के चेहरे की परेशानियां ज़्यादा देखने को मिलती है, जैसे कि कील, मुहासे, दाग धब्बे और तमाम लड़के लड़कियां महंगी से महंगी दवाइयाँ क्रीम को लगाते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि इस दवा और क्रीमों के कुछ लोगों को तो फायदा तो होता है, पर कई मामलों में इससे इन्फेक्शन भी होता है। चेहरे की समस्या को दूर करने के लिए सूखा या ताज़ा फूलों को पानी में डालकर काढ़ा बना लें। इसे आप रोज सुबह खाली पेट पी सकते हैं। इसे 1 महीने लगातार पीने से चेहरे की सारी समस्या खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर जानकारी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक दिव्य वनस्पतियों की जानकारी के साथ। नमस्कार।